वंदना किचन में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं सिखाने जा रही हूँ आपको ब्रेड का केक बनाना, जो बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। आइए स्टार्ट करते हैं ब्रेड का केक बनाना। ब्रेड का केक बनाने के लिए दोस्तों हमने ये 6 ब्रेड की स्लाइस ली हुई हैं। इसके दोस्तों सबसे पहले हम किनारे को कैंची की सहायता से कट कर लेंगे। आप चाहें तो चाकू की सहायता से भी इसे कट कर सकते हैं। इनके चारों ओर से हमें सबसे पहले इस तरह से किनारे हटाने हैं। इस तरह दोस्तों मैंने ये एक ब्रेड के किनारे हटा दिए हैं। इसी तरह हम ये सारी ब्रेड के किनारे कट कर देंगे। ये ब्रेड के किनारे दोस्तों मैंने चारों ओर से कट कर लिए हैं। अब हम केक बनाना स्टार्ट करेंगे। इसके लिए दोस्तों मैंने शुगर सिरप तैयार कर लिया है। आधे कप पानी में मैंने 4 चम्मच चीनी डालकर इसे बॉईल कर लिया है और ये ठंडा हो चुका है। अब ये हम ब्रेड में शुगर सिरप लगाएंगे और व्हिप्ड क्रीम मिलाकर केक बनाना स्टार्ट करेंगे। ये व्हिप्ड क्रीम दोस्तों मैंने तैयार कर ली है। आप चाहें तो इसे घर पर भी बना सकते हैं या आप चाहें तो इसे मार्केट से भी ले सकते हैं। अब सबसे पहले दोस्तों हम एक ब्रेड की स्लाइस लेंगे और हम इसके ऊपर लगाएंगे ये शुगर सिरप जो हमने घर पर बनाकर रेडी कर लिया है। इसके चारों ओर ब्रेड के हम लगा देंगे। ये हमें ब्रेड पर अच्छे से लगाना है, जिससे ब्रेड मीठी भी हो जाएगी और सॉफ्ट भी हो जाएगी। अब दोस्तों हम इसके ऊपर लगाएंगे ये व्हिप्ड क्रीम। ये व्हिप्ड क्रीम दोस्तों हम इसके चारों ओर फैला देंगे। ये चम्मच से फैलाने में दोस्तों मुझे दिक्कत हो रही है, इसलिए मैं नाइफ का इस्तेमाल करूंगी। ये नाइफ से दोस्तों हम इस तरह से लगा देंगे। ये भी हमें दोस्तों चारों तरफ फैलानी है। इसे अच्छे से ब्रेड के ऊपर चारों तरफ फैला दें। अब इसी तरह दोस्तों हम दूसरी ब्रेड तैयार करेंगे। अब इसे भी दोस्तों हम इस तरह लगा देंगे और इसके ऊपर शुगर सिरप लगाएंगे। और ये शुगर सिरप लगाने के बाद ये व्हिप्ड क्रीम लगाएंगे। ये व्हिप्ड क्रीम दोस्तों जितनी अच्छी बनी होगी केक उतना ही हमारा अच्छा बनेगा। आप चाहें इसे घर पर बनाएं या मार्केट से लें, व्हिप्ड क्रीम हमारी अच्छी होनी चाहिए। इसे ज़्यादा सा लगाएं। इसके चारों किनारे पर भी लगाते चलें। इसी तरह दोस्तों हम अपनी अगली ब्रेड भी लगाएंगे। अब इसे भी हम इस तरह ही तैयार करेंगे। पहले शुगर सिरप लगाना है, फिर व्हिप्ड क्रीम। इसी तरह हमें सारी ब्रेड पर यही प्रोसेस करनी है दोस्तों। क्रीम हम जितनी अच्छे से लगाएंगे उतने ही केक हमारा दोस्तों ज़्यादा अच्छा बनेगा। अब हम अगली ब्रेड लगाएंगे। ये दोस्तों सारी ब्रेड लगाकर और क्रीम लगाकर मैंने तैयार कर लिया है केक। ये व्हिप्ड क्रीम मैंने चारों तरफ अच्छे से फैला दी है। केक दोस्तों मैंने व्हिप्ड क्रीम लगाकर तैयार कर लिया है। अब दोस्तों मैंने ये कोन बना लिए हैं।
मेहंदी की कोन जिस तरह बनाते हैं दोस्तों, उसी तरह मैंने ये व्हिप्ड क्रीम भरकर तैयार कर ली है। इस व्हिप्ड क्रीम में दोस्तों मैंने ये वनीला एसेंस की ये ड्रॉप जो आती हैं आधे चम्मच के करीब ये डाल दी है। इससे इसमें वनीला का फ्लेवर आ जाएगा। ये मार्केट में आसानी से मिल जाती है। ये ऑप्शनल है, यदि आप डालना चाहें तो इसे यूज कर सकते हैं और नहीं यूज करना हो तो भी हमारा केक बहुत अच्छा बनेगा। अब हमने जो कोन तैयार किए हैं उससे हम केक पर कुछ भी व्हिप्ड क्रीम से डिजाइन डाल देंगे। इस तरह से आप कुछ भी बना सकते हैं। इसी तरह हम एक और इसमें डिजाइन के लिए बना देंगे और यहाँ चेरी लगा देंगे। इसमें मैं डेकोरेट करने के लिए चेरी लगा रही हूँ। अब दोस्तों हम इसमें ये चॉकलेट स्टिक लगा देंगे। ये चॉकलेट स्टिक भी लगा दी है दोस्तों हमने। अब हम इसी तरह से थोड़ी सी इसमें और डिजाइन डाल लेंगे। और ये देखिए दोस्तों हमारा कितना सुंदर केक बनकर रेडी हो चुका है। ये बहुत ही जल्दी बन जाता है और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मैंने ये डेयरी मिल्क की चॉकलेट ली हुई है, इसको ग्रेट कर लेंगे और हल्का से इसके ऊपर डाल देंगे। ये ब्रेड का केक दोस्तों बनकर रेडी हो गया है। ये बहुत ही टेस्टी लगता है और बहुत कम टाइम में बनकर तैयार हो जाता है। अब दोस्तों आप भी इस रेसिपी को ट्राई कीजिए। ये केक को दोस्तों मैं कट कर रही हूँ। और ये देखिए दोस्तों कितना अच्छा बना हुआ है। वंदना किचन की ओर से बनाया ये केक मैं टेस्ट कर रहा हूँ। ये केक काफ़ी स्वादिष्ट तथा सॉफ्ट है। आप इनके चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें।